ओह माय गॉड, वो जो रेलवे ब्रिज है ना, उसके साथ पानी लग रहा है। ठीक है। और वो आप देख सकते हैं वो जो इलेक्ट्रिसिटी पोल्स हैं, और ये जो गुजरात वाले हैं उनको आइडिया है कि ये पानी का लेवल क्या है। मैं आपको इस तरफ से दिखाता हूँ क्या सूरत हाल है। ब्रिज के बिल्कुल साथ है पानी लग रहा। ये देखें जनाब, ब्रिज के बिल्कुल साथ पानी लग रहा है। ठीक है। और बहुत बहुत डेंजरस पोजीशन है ये चेक करें।